बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये है जी टोयोटा विड्स 2014 मॉडल है। ये चलते चलते बंद हो जाती है और हल्की सी कहते हैं मिसिंग भी करती है और चलने में तंग कर रही है, मगर एरर कोई नहीं दे रही। चलिए 1,11,000 किलोमीटर। वीडियो बनाने में बहुत मुश्किल होती है, लिहाजा आराम सुकून से पूरी वीडियो देखें। तो वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको और अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो स्कैन करते हैं और चेक करते हैं इसमें क्या कोड आ रहा है। तो ये पावर ट्रेन में चले गए जी, इंजन में आ गए, ओके हो गया। रीड फॉर कोड P01603, P1604, P1605। ये तीन कोड आ रहे हैं। P1604 मेरी काफ़ी वीडियो है स्टार्ट मल्टीपल फंक्शन पे, इंजन स्टिल हिस्ट्री के इसका पहले भी कोई मसला आ रहा है। और ये जो आ रहा है ना तीसरा कोड, ये तीसरा आ रहा है रफ आइडलिंग। ये जो P1605 जो है रफ आइडलिंग, इस पे काम करेंगे आज, ठीक है जी। तो देखते हैं, दिखाते हैं आपको उसमें क्या क्या मसला और किस तरह उसको ठीक करना है। आपके लिए ये बहुत ज़रूरी वीडियो है, इसको पूरा देखें आराम सुकून के साथ। कैसे मैं मंसूरा सब काम मेरे जी अल्हम्दुलिल्लाह सब काम कर लेते हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह, कोई तो मसला नहीं है। तो उसको करते हैं जी क्लियर। ये हमारे भाई हैं जिनकी गाड़ी है, हमारा चैनल भी देखते हैं और हमारे से काम भी कराते हैं और लोगों को बताते भी हैं कि वहाँ जाया करें। अच्छे बंदे होते हैं उसके बाद लाजमी वो लोग खुद ही फिर आते हैं, इनकी मेहरबानी है। तो फॉर्ड कोड क्लियर कर दिया जी, नो टबर कोड आ रहा है, ठीक है जी। बैक जाएंगे, दोबारा स्कैन करेंगे, कोई कोड नहीं आ रहा। ये एरर है, तीनों की तीनों एरर है। एरर पे काम करना है। अगर इनमें ख़राबी हो और इंजन लाइट आ जाएगी और कोड क्लियर नहीं होगा। अब इनकी जो डेफिनेशन है, जो इनके अंदर मसले मिसाल आते हैं, मैं दिखाता हूँ आपको। रफ़ आइडलिंग का जो बेसिक जो है ना, आपको दिखाना है दफ़ा रफ़ आइडलिंग का क्या इशू आ रहा है, उस पर करते हैं काम। इग्निशन कोयल इसकी ठीक है। स्पार्क प्लग लाल सुर्ख है। पेट्रोल टैंक में पेट्रोल बहुत गंदा है। इसका मतलब है जहाँ से पेट्रोल डलवाया है वहाँ से इनको सही नहीं मिला, इसलिए गाड़ी झटके मार रही है और फ्यूल फिल्टर भी बिल्कुल चौक है इसका। तो देखा आपने कोड आया जो P1605 रफ आइडलिंग का, यही वजह थी। मज़ीद चेक करते हैं और क्या मसले आ रहे हैं इसमें। ये पहले भी रिपेयर हुआ है, किसी ने डबल टेप लगा के ना इसकी जो आरपीएम है वो सेट किए हुए थे। और गाड़ी में जो है ना वाइब्रेशन ही बहुत है, तो वो भी आज मैं बताऊंगा आपको कि जो विड्स में वाइब्रेशन होती है क्या वजह होती है, वाइब्रेशन की क्या वजह होती है। इसका जो थर्ड पैडल है बिल्कुल घिस की है, बुश ख़त्म हो गए हैं इसके, जो इसके बुश हैं बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं, लिहाजा इसको चेंज करेंगे इस दफ़ा। क्योंकि इसको डबल टेप लगा के तो चलाया हुआ था, तो बेहतर यही है इसको चेंज करना। बुश इसको बिल्कुल ख़त्म है, इसको चेंज करेंगे इंशाल्लाह। और स्पार्क प्लग लाल सुर्ख हो रहे हैं, इसका मतलब है ऑक्सीजन सेंसर वगैरह और मैप सेंसर वगैरह का ठीक है, मगर गाड़ी वाले नए स्पार्क प्लग ले आए हैं,
ये आप देख रहे हैं NGK के हैं। ये NGK के भी बहुत अच्छे काम करते हैं, ज़बरदस्त प्लग होते हैं। ये इसके ओरिजिनल NGK के आए हैं, तो ये करते हैं चेंज। फ्यूल टैंक से पेट्रोल निकाल लिए, ये देख रहे हैं आप, बिल्कुल गंदा है, बुरा हाल हुआ है इसका। और फ्यूल टैंक को भी साफ़ करेंगे, बिल्कुल वॉश करेंगे उसको। ये देखें जी इसकी वाइब्रेशन की वजह। ये जब भी विड्स गाड़ी वाइब्रेशन कर रही हो, मसला कर रही हो, तो उसकी वायर अभी चेक करिए। देखा अग्निशन कोयल 1 की जो है, दोनों तारें डैमेज हुई हुई हैं। बकाया भी चेक कर लेंगे सारी वायरें इसकी। जब भी हल्की फुल्की तो वाइब्रेशन ये करती है, इसमें ओरिजिनल मसला आया है। मगर बहुत वाइब्रेशन गाड़ी करे तो वायरिंग भी चेक करें इसकी। वायरिंग का इशू होता है जो आम लोग नहीं चेक करते। ये आप देखें, दोनों वायर इसकी कमज़ोर थी, हिलाते गए हैं तो वो टूट गई हैं। गाड़ी वाला कह रहे थे वो बहुत करती है वाइब्रेशन। Itu ya udah sana. Sama dengan sana.
गई है। मेन फॉल्ट इसका फ्यूल का था, मगर जो गाड़ी वाइब्रेशनकारी थी वो इसकी इग्निशन कोयल की 2 वायरें कमज़ोर थी। हमने हाथ लगाया तो वो टूट गई। तो मैं हमेशा कहता हूँ जब भी विड्स गाड़ी वाइब्रेशनकारी हो तो आप चेक करें, उसकी वायर चेक करें। तो स्पार्क प्लग चेंज किए, फ्यूल पम्प इसका मैंने चेंज कर दिया, थ्रॉटल पैडल चेंज कर दिया क्योंकि ये ख़राब थे। और फ्यूल पम्प इसका इसलिए चेंज किया कि उसके टंकी के अंदर इसके बहुत कचरा था, फिर थोड़ा फ्यूल पम्प कमज़ोर भी था तो नया लगा दिया। और स्पार्क प्लग इसके ख़त्म हुए हुए थे और वो नए लग गए। आपने वीडियो देखी कि P1603, P1604, P1605 जो है ना, असल मैंने उस पे गाड़ी खोली है P1605 पे रफ आइडलिंग पे मैंने गाड़ी खोली है। उसका वजह से मैंने देखा तो आपने देखा क्या क्या मसले आए। तो हमेशा गाड़ी को स्कैन कर लें, चेक कर लें और आपको रहनुमाई मिलेगी। और मैं वीडियो लगाता भी हूँ, वो भी आप देखें, उससे भी आपको रहनुमाई मिलेगी। तो कुछ थोड़ा अपना भी थोड़ा दिमाग लड़ा लिया करें, ये कोड आ रहा है इस पर कैसे काम करना है। तो ठीक है जी, अभी करते हैं इसको स्कैन। माशाल्लाह कोई कोड नहीं है। पहले मैंने इसकी मेमोरी क्लियर कर दी थी, अब गाड़ी मुकम्मल की है तो कोड कोई नहीं आ रहा। माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया। और इसके जो आरपीएम है इस टाइम आरपीएम 750 है। और एसी ऑन करते हैं। तो आरपीएम बढ़ गए इसके ये माशाल्लाह। और गाड़ी भी कूलिंग ठीक आ रही है। वीडियो देखी है तो अच्छी लगी, वीडियो आपने देखी आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे। नमाज 5 टाइम काम करें, दूसरी का विद करें। अल्लाह हाफ़िज़।